कैसे मरेगा यार, कैसे मरेगा यार, सब हमको लेकर बैठ के क्या? ये तो कोई गलत। ये था वो। हाँ, अमी तमन्ना। सिलीगुड़ी के 43 नंबर वार्ड लोअर भानुनगर इलाके में एक 13 वर्षीय लड़की की 18 वर्षीय एक लड़के के साथ विवाह होनी तय थी और दोनों ही परिवार वालों की तरफ से इसके लिए हामी भरी गई थी। साथ ही साथ लड़के ने ये बताया कि पिछले तीन वर्षों से उनका प्रेम प्रसंग चल रहा था और बाद में दोनों ही परिवार वालों की तरफ से इसे मंजूरी दी गई और इसके बाद ही उनका विवाह आज रविवार शाम के 7 बजे होने का तय हुआ था। घर पे मंडप सज गई थी, खाने बन रहे थे, टेबल चेयर सजी हुई थी और साथ ही साथ जो लोग थे आपसी घर में ही वो सभी थे। दुल्हन तैयार हो रही थी और ठीक उसी वक्त भक्ति नगर थाने की पुलिस, जितने भी संवाददाता हैं वो सभी और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के अध्यक्ष रमेश शाह वो भी उक्त घटनास्थल पर पहुंचे। बाद में स्थिति काफ़ी नाजुक होती हुई भी दिखी। उनका कहना था, लड़की के माँ का कहना था कि हम लोग बासाबाड़ी में काम करते हैं, 18 वर्ष पहले ही उनके पति का देहांत हो गया है, गरीबी की वजह से और दोनों ही परिवार की रजामंदी से ही यह विवाह दिया जा रहा है। लड़के का कहना है कि वो बिहार का रहने वाला है और फिलहाल शादी करके इसी घर में वो रहेगा अपनी पत्नी के साथ। सरकारी कायदों की अगर हम बात कहें तो किसी भी लड़की की विवाह 18 वर्ष की उम्र में होती है और लड़के की विवाह 21 वर्ष की उम्र में होती है, लेकिन सभी सरकारी दिशा निर्देशों को दरकिनार करते हुए इस तरीके की घटना जो है शहर सिलीगुड़ी में देखी गई। भक्ति नगर थाने की पुलिस और ह्यूमन राइट्स द्वारा समझाने के बाद विवाह को रोका गया, मंडप को हटाया गया, लेकिन घर में काफ़ी उत्तेजना भरी स्थिति देखने को मिली। साथ ही साथ लड़की की मां का यह भी कहना था कि अगर कुछ होता है तो इसका जिम्मेवार पुलिस और मीडिया वाले होंगे। उनकी मां की तबीयत भी उस बीच ख़राब हो गई, चप्पल से उन्होंने खुद के सर पे ही मारा और ऐसी ही कुछ तस्वीर सिलीगुड़ी शहर से देखने को मिली। बाद में लड़की और लड़के दोनों के ही परिवार वालों को भक्ति नगर थाने ले जाया गया और उचित कार्रवाई जो है आगे की लिखा लिखी वो सभी हुई और इस विवाह को रोक दिया गया। বুঝতে হবে ঘটনাটা আমি বললাম কি ঠিক আছে ছেলেটাও আপনি ওনার একটা গরিব মানুষ কিন্তু যেটা প্রত্যক্ষ রূপে একটা বিয়ে আয়োজন করে 15 বছর মেয়েকে বিয়ে দেওয়াটা আইন এটা নাই দেখেন আমাদের কাছে তো এইগুলা কেস তো আজকে তো দুইজন বিহারে আমরা অ্যারেস্ট করাইছি মেয়ে এখানকার কোন জায়গা এটা গান্ধীনগর ছেলে আমাদের সমরনগর দুইবার থানার ডায়েরি হয়েছে আবার ছেলে আর মেয়ে পালাইছে থানাতে ধরে আছে মহুয়া বিহারে আজকে মা ওর গেল তাহলে এইরকম যেটা আইন আছে সেই আইনটা তো আপনাদের মানতে হবে আজকে পুলিশ আসছে পুলিশের দোষ দিয়ে তো লাভ নাই পুলিশকে পুলিশ একটা দায়িত্ব নিয়ে আসছে ওনার তো একটা অধিকার আছে আইন ওনাদের দিয়েছে ঠিক আছে ঠিক আছে আপনি চিন্তা করবেন না আমরা আছি হ্যাঁ সেটা কিভাবে হবে কিভাবে হবে এটা ভালো হবে স্যার ভালো সেটা করতে হবে আমরা গরিব মানুষ এই দুটো ভাই আছে মা দেখেন নানি দেখেন একদম কেমন হয়ে গেছে ঠিক আছে কোনো ব্যাপার নেই চিন্তা করেন বলছে কি আজকে মানুষ গরিব হইতে পারে ব্যাপার ঠিকই আছে ওনার খুব গরিব আছে ভারতবর্ষে যেটা আইন করেছে নাবালিকদের বিয়ে এই সময়টা 14-15 বছরের মধ্যে যদি বিয়ে দেওয়া যদি হয় তাহলে এই আইনটার কোনো মানে থাকলো না সেই জন্য আইনের পালনটা করা হচ্ছে সেটা মানতে হবে সবাইকে মানতে হবে গরিব ধনী যা আছে সবাইকে মানতে হবে এই বয়সে বিয়ে দেওয়াটা উচিত না
সেটা পুলিশ প্রশাসন এখানে আসছে। আমি দেখলাম, আমি যেটা যে পরিবার বিয়ে বাড়ির যেটা পরিবার আছে তাদের সঙ্গেও কথা বললাম, আমি তাদেরকেও বুঝাইলাম, ওরাও বুঝেছে জিনিসটা। কিন্তু একটা গরিব মানুষ একটা ইচ্ছা থাকতেই পারে, অবস্থা খুবই খারাপ, ওনার শরীর খুব খারাপ যেটা আমি কথা বললাম, কিন্তু যেটা আইন আছে আইন আইনের পথে চলবে। মেয়ের বয়স কত? মেয়ের বয়সটা উনি বলতেছে কি 15 বছর, কেউ বলতেছে 13 বছর, কিন্তু আমি তো মনে করি কি 13 বছর তো না, কমসে কম 15 বছর হইতে পারে, 15-16 এটা হইতে পারে, কিন্তু 15-16 বছরও তো বালে এখন বয়স্ক বয়স হয় না, এখন বিয়ে করা বয়স হয় না, 18 বছর পড়েই তো বিয়ে দিতে হবে, সেটা আইন আইন। পুলিশের ভূমিকা নিয়ে কি বলবেন? এখন পুলিশের ভূমিকা নিয়ে তো আমি কিছু এখন বলতে পারবো না, এখন আমি আমি এখনই আসলাম, দেখলাম কমপ্লেন কে করেছে, কোথায় থেকে কমপ্লেন গিয়েছে, পুলিশের ভূমিকা কি থাকবে, পুলিশ কি পদক্ষেপ নিবে সেটা পুলিশ পড়ে জানা যাবে সেটা। কিন্তু পুলিশ আসছে, পিসফুলি যেটা আছে ওনারাও ভালোই কাজ করতেছে। दवाइयों से छुटकारा अल्कलाइन पानी का सहारा, पहले 100 कस्टमर को मिलेगा 20 लीटर का जार कोविड पैकिंग के साथ मात्र 125 रुपए प्रति जार, वह भी 2 साल तक। ऑफर के बाद वाले कस्टमर को मिलेगा 200 रुपए प्रति जार। अल्कलाइन के फायदे डायबिटिक, एसिडिटी, कोलेस्ट्रॉल एंड ब्लड प्रेशर, वेट लॉस, गिव्स एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ टू आवर लंग्स। तो इंतजार किस बात का, आज ही बुकिंग करें। टोल फ्री नंबर 1800-572-9851। जैविक राज्य सिक्किम को अनुपम उपहार संजीवनी, विश्वकै पहिलो कीटनाशक औषधि जसको एकै स्प्रेले भ्याक्सिन सरह काम गर्छ र फसलमा लाग्ने विभिन्न भाइरस, ब्याक्टेरिया र फंगसबाट हुने समस्त रोगहरू साथै पातको रस चुस्ने किराहरू समेत नियन्त्रण गर्छ, जो रासायनिक कीटनाशक भन्दा अझै किफायती र प्रभावकारी छ। फसल कुनै होस्, रोग कुनै पनि होस्, एकपल्ट अवश्य प्रयोग गर्नुहोस्, सोचे भन्दा बढी लाभ पाउनुहुनेछ। संजीवनी फसलको सुरक्षा कवच, किसानहरूको निम्ति वरदान। बाबा भन नेहा, आमाको दवाई सकेको छ, तिमीले गएर ल्याइदेऊ न, हुँदैन अफिस जान ढिलो भयो बाबा। त सर तपाईँलाई सामान्य वेलनेसको स्किमको बारेमा थाहा छैन, जसले तपाईहरुको स्वास्थ्यको सधैँभरि ख्याल राख्छ। दवाई मगाउनको लागि हाम्रो कन्ट्याक्ट नम्बर एक्स प्रकार छ 9647885848। अब वक्त आ गया है अपने सपनों को एक नई पहचान देने का। अवेबल कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर आपके लिए लेके आए हैं डिप्लोमा एंड कोर्सेज, जैसे इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन, फाइनेंशियल अकाउंटिंग, टैली, जावा, HTML, DTP, C++, पाइथन जैसे बहुत से कोर्सेज एंड डिप्लोमा, और आपको मिलेगा होलोग्राम सील्ड सर्टिफिकेट गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल अंडरटेकिंग, जो आपके हर सपने को देगा एक नई उड़ान। वेबल कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर ऑपोजिट सिलीगुड़ी कॉलेज, गेट नंबर 2, कॉलेज पाड़ा, सिलीगुड़ी।
पेशेंट के लिए एसके लाइव ही बेस्ट ऑप्शन है। एसके लाइव का इस क्षेत्र में 24 घंटा टेलीविजन, एंड्रॉइड ऐप और वेबसाइट पर प्रसारण होता है। सोशल मीडिया पर भी हम उपलब्ध हैं। हमारी व्यूअरशिप 9 लाख से अधिक है। सिक्किम हैथवे और एनएक्सटी डिजिटल पर, दार्जिलिंग और कालिम्पोंग में दोनों हैथवे और सीसीएन सेटअप बॉक्स पर, क्लामपुर से लेके मैनागुड़ी हैथवे पर, सिटी केबल पर सिलीगुड़ी और आसपास, नक्सलबाड़ी से पानी टंकी तक एनएक्सटी डिजिटल में। तो सोचिए नहीं, कॉल करें 7908554308।